ओम नमस्षिवाय दोस्तों सावन के पहले सोमवार की आप सभी कोहार्दिक शुबकामन है आज की मेरी रचना भगवान भोलेनात के चर्णों में समर्पित है इस भचन का प्रसंग यह है कि जब माता पार्वती विवाह योगी हुई तो उनके माता पिता को उनके विवाह की चिंता होने लिए ऐसे में नारद मुनी वहां आते हैं और उनके माता पिता को उनका भविश्य बताते हैं कि आपको आपकी कन्या के विवाह की चिंता करने की कोई अवशक्ता नहीं है क्योंकि माता पार्वती का विवाहत तो पहले ही भगवान भोले नात से होना तय है ऐसे में वहां माता पार्वती भी आ जाती है और कहने लगती है कि माता जी पिता जी मैंने अपना वर चुन लिया है भगवान भोले नात को अपना वर्मानती हूँ और उन्हीं से विवा करूँ यह सुनकर उनकी माता विचले थो उटती हैं वह सोचने लगती हैं कि कैसे मेरी इतनी सुकोमल कन्या इतनी सुन्दर कन्या जो महलों में पली बढ़ी है वह कैसे एक शमशान विहारी अवगरदानी हट योगी के साथ अपना जीवन वितीत करेगी वह कैसे एक जंगल में चटानों पे अपना जीवन निर्वाह करेगी उसका जीवन तो कश्ट में हो जाएगा बस यही सोच अपनी पुत्री को समझाना चाहती हैं और इस विवाह से उसका मन मोड देना चाहती हैं उसका हृदय परिवर्तन कर देना चाहती हैं मेरे आज के भजन का भाव यही है तो आईए इस भजन का अनन्द लें और यदि मैं अपनी बात आप तक इस भजन के द्वारा रख पाती हूँ तो अपना आशेवाद मुझे जरूर दे हैं एक बात सुनो बेटी पारवती भोले संग ब्याहना करियो लली सिर बांदे गंगा की धारा है और गले नागों की माला है जो हर दम ही मतवाला है एसो संग ब्याहना करियो लली एक बात सुनो बेटी पारवती भोले संग ब्याहना करियो लली वो डम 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 रुबा जाता है और भांग की गोली खाता है वो डम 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 रुबा जाता है और भांग की गोली खाता है शम्शान में दुनी रमाता है ऐसो संग ब्याहना करियो लली एक बात सुनो बेटी पारवति बोले संग ब्याहना करियो लली बूत परेत जिसके साथी है और करता बैल सवारी है जो चटानो का वासी है ऐसो संग ब्याहना करियो लली जो चटानो का वासी है ऐसो संग ब्याहना करियो लली एक बात सुनो बेटी पारवति बोले संग ब्याहना करियो लली धन्यवाद अगर इस भजन के द्वारा मैं अपनी बात आप तक रख पाई हूँ तो कृपया मेरे इस वीडियो को खूब सारा प्यार दें लाइक करें शेयर करें अपने कमेंट्स करें और सब्सक्राइब जरूर करें बेल का बटन दबाएं और भगवान भोले नात की कृपा हम सब पर यूही बरसती रहे